बसमर व शाफ़ी एग्ज़िमा वाइस का इलाज असबाब मर्ज बाद अमराज की तरह एग्ज़ीमा व्राइस यानी चंबल जल्दी अमराज हैं बाज़ल गज़ाओं कुदरती दवाओं व गैर फित्री तर्ज़ ज़िंदगी के नतीजा में ये अमराज पैदा होती हैं इन अमराज में मुख्तु लोगों में मख्तल चीज़ें महरिक ट्रिगर्स का काम करती हैं मसल फूड, फास्ट फूड्स कैचअप्स, सासेज, पिज़े, बर्गर तली हुई अशिया मैदा व सफ़ेद आटे की मसनूआत दूध अंडा मूँगपली सोया डेरी प्रोडक्ट्स दूध दही पनीर चॉकलेट चाय काफ़ी कोक तम्बाकू तेज़ मिर्च मिसाल बाजारी खाने स्ट्रेस डिप्रेशन जल्दी इन्फेक्शन सर्द व खुश्क मौसम गर्दो गुबार डस्टबाज केमिकल्स, पसीना साबर डिटर्जेंट शैम्पू जानवरों के फर माहौलियातीबाब पॉलन, टमाटर चिकोतरेमू मगजियात नट्स वगैरह इनके लिए मेडिकल स्टोरों से करीमें मरहम लोशन जिनमें सिटीराइड्स मिले हुए होते हैं अमूमन बग़ैर नुस्खा के मिल जाते हैं और लोग खुद मालजी से, से, सेल्फ मेडिकेशन शुरू कर देते हैं वो नहीं जानते कि इनके जाली बदसरात किस कदर हैं जो चीज़ हम जल्द पर लगाते हैं वो जजब होकर हमारे जिस्म के निजाम में दाखिल हो जाती है मकामी समाज से भी जैली बदसरात होते हैं और अगर साथ खुद फौरी पैदा की गरज से स्टीराइड्स का खुरदनी इस्तेमाल भी किया जाए तो कई गुना ज़्यादा जाली बदसरात हासिल होते हैं जाहिर होते हैं मकामी इस्तेमाल के लिए हम जो स्टीराइड इस्तेमाल करते हैं उनके बद ये हैं मकामी तौर पर लंबा इस अर्सा इस्तेमाल करने से जलन पैदा होती है लिहाजा बंद करना हो तो आहिस्ा आहिस्ा मान करना ज़रूरी होता है वरना कई जल्दी वारस पैदा हो सकते हैं यानी जो भी तकालीफ थी वो सब लौट कर बड़ी शिद्दत के साथ ज़ाहिर होंगी नीज़ जिसके बाद असरात हैं ज़ाली बद असरत मंजिल का रंग तब्दील हो सकता है मरज पहले से ज़्यादा शिद्दत के साथ लौट कर वापस आ सकते हैं हाई प्रोटेंसी स्टीराइड करीमे मसलसल तीन हफ्ते से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें लो पोटेंसी करीमे या लोशन या आइंटमेंट्स मरहमे वग़ैरह तीन माह से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें यह अद्वियात मुस्ंद डॉक्टर की ज़ैर निगरानी इस्तेमाल करें खुद मालजी या सेल्फ मेडिकेशन ना करें टीर के खुरदनी इस्तेमाल के जैली बद असरात ये हैं इनका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ये अम्यूनो सप्रेसेंट्स हैं यानी मुदाफती रद्द ममल को दबाती हैं यानी डब्ल्यू बी सी खून को कम करते हैं और अमराज के खिलाफ मुदाफाना निज़ाम को कमज़ोर करते हैं हाई ब्लड प्रेशर का सबब बनते हैं हड्डियों का बुरपुरापन पैदा करते हैं मैदे में ज़ख़म पैदा करते हैं जबित इसका बायस बन सकते हैं जल्द बारीक हो सकती है कील माँ से निकल सकते हैं छूतदार अमराज बढ़ सकते हैं बाल गिर सकते हैं वजन बढ़ सकता है सफ़ेद व काला मोतिया उतर सकता है अंधापन पैदा हो सकता है याम माहवारी में बेकायदगी हो सकती है जहनी व नफसियाती वारे लाक हो सकते हैं टीराइड के झैली बद असरात के बारे में इस कदर तफसील से इसलिए लिखा गया है कि लोग अजमे वाफ़ीत के बास वक्ती और आर्जी फ़ायदा की गरज से अंधाधुंध अपने तौर पर स्टीराइड का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं और फिर करते रहते हैं और बजाय थोड़ा सा सब्र करने के दायमी अमराज का अज़ा बर्दाश्त करते हैं इसलिए हम हमियों अद्वियात हमियों इलाज तजवीज़ करते हैं जो बेजरर भी है पायदार भी और उसके कोई जैली बद भी नहीं है। अज्जा नुस्खा होमियो अद्वियात या नुस्खा के जो अजा हैं वो ये हैं आर्सेनिकम एल्बम कार, ग्रेफाइट्स, एपर सल्फर मज़ीरियम रेस्टाक्स ये तमाम अदवियात दो सौ ताकत में मालूल शक्ल में एक ही शीशी में किसी मकामी कंपनी की अद्वियात मल की मकदार में एक ही शीशे में बनवा लें और साथ गोब्यूल्स भी ले लें और होम्यो ग्लोब्यूल यानी दानों के ऊपर थोड़ा सा छिड़क कर एक खुराक यानी पाँच सात दान सुबह ने आरमो खाना खाने से आधा घंटा पहले चूस लें और छः माह तक इस्तेमाल करें और मकामी तौर पर लगाने के लिए यानी जल्द पर लगाने के लिए यही जो मालूल बनाया था इसके बीस कतरे 200 ग्राम वैजलिन में मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लें और जिसम पर दिन में दो तीन दफ़ा लगाएँ अलग फजर से बहुत ज़बरदस्त आराम आएगा ये याद रखें कि अगर ये अद्वियात स्टोर से बनवाने की जहमत ना कर सकें तो बनी बनाई जर्मनी की डॉक्टर इक्वैक एंड कंपनी जर्मनी की बनी हुई अद्वियात आर नंबर इक्कीस आर नंबर तेईस आर नंबर छब्बीस ये तीनों आर नंबर ले लें और पाँच सौ एम वाली मिनरल वाटर वाली बोतल में पचास पचास कतरे तीनों के मिलाकर ढकना लगाकर कर, लगा कर बारह जोरदार झटके दें और दो डकने तीन बार हर खाने से आधा घंटा पहले इस्तेमाल करें और इसी इन्हीं शीशों में से दस दस कतरे हर एक शीशी में से लेकर 200 ग्राम वैजलिन में मिलाकर अच्छी तरह मिक्स करके जहाँ तकलीफ़ हो यानी जहाँ एक्जिमा या चंबल की तकलीफ हो वहाँ इसको दिन में दो तीन दफ़ा लगाएं परहेज में जो ऊपर हमने बहुत सारी चीज़ें इनका जिक्र किया है जिनसे एलर्जी हो या जो तकलीफ़ का बास बनती हूँ जो ट्रिगर्स हों महर्रिकात हों महर्रकबाब हों उनसे परहेज़ करें ख़ास पर कसरत चाय काफ़ी कोक गर्म जात, अल्कोहल, जंक फ़ूड्स फास्ट फ़ूड्स इन चीज़ों से परहेज़ करें जो जो भी इसके अलावा भी अगर आपको कोई चीज़ माफक नहीं है शुरू शुरू में इन चीज़ों में परहेज करना पड़ेगा उसके बाद जो ही ये नुस्खा इस्तेमाल शुरू करेंगे और देर तक करते रहेंगे यही चीज़ें माफ़ करना शुरू हो जाएंगी वे फिर थोड़ी बहुत मकदार में इस्तेमाल कर सकते हैं इसके साथ अगर तबी इलाज भी शामिल कर लिया जाए तो और भी बेहतर है मजून उशबा या शरबत उनाब मजून डेढ़ चम्मच और शरबत उनाब चालीस एम एल अरक आसनी एक सौ बीस एम एल के साथ छः माह तक इस्तेमाल करें इन शाह मर्ज का जड़ से खात्मा हो जाए